क्यूटीज, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो गाइस पहले ही बता दूं कि बैकग्राउंड का वॉइस थोड़ा अवॉइड करो। अब जोर जोर से बारिश हो रही है, बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही है, पर आप सबके लिए वॉइस ओवर तो करना ही था, सोचा कि कर लेते हैं। तो गाइस यहाँ पे मेरा मीशो का पार्सल आ चुका है और मैं इसको अनबॉक्स करने के लिए काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड थी, पर जैसे ही खुल जाता ना मेरा मूड थोड़ा अपसेट हो जाता, क्योंकि मैंने सोचा था कि इस ड्रेस के साथ एक टैग आएगा और वो नहीं आया। और यस गाइस, मैं क्या करूँ। और ये मेरा सिस्टर का रिएक्शन था उसके साथ। तो उसने मुझे अपनी लिपस्टिक का या फिर लिप बाम का जो भी हो उसका कवर रैपर जो भी है वो दे दिया। अब इसका मैं क्या बनाती हूँ ये जानने के लिए चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करो। बाय बाय।